बचपन में पावर रेंजर्स तो बहुत देखा होगा, दोबारा से पावर रेंजर्स वाली फील चाहिए तो ये प्रोडक्ट आपको लेना ही पड़ेगा। ये ट्रांसफॉर्म हो जाता है, एक्स से बन जाएगा ये स्वॉर्ड। नेक्स्ट लेवल एक्शन के लिए रेडी हो जाओ। लाइट्स, वाइब्रेशन और फुल एक्शन मोड, पूरा हीरो जैसा फील आएगा। घर पे बैटल वाला सीन रिक्रिएट करो और पूरा एक्शन में घुस जाओ। अगर किसी को गिफ्ट देना हो तब भी सही, खुद के लिए प्रोडक्ट लेना हो तब भी सही, ये कोई नॉर्मल चीज नहीं है, ये सबसे बढ़िया चीज है। अगर आपको ट्राई करना है तो कमेंट्स में जाके लिंक लिख दो, मैं आप तक ये प्रोडक्ट पहुंचा दूंगा। सेवन स्टफ का पेज सब्सक्राइब कर लो।